मुल्तानी कोका कॉफ लिक्विड सिरप बहुत ही अच्छा बेस्ट सभी प्रकार की खांसी के लिए उत्तम है दोस्तों। मुल्तानी का कोका कॉफ सिरप, अगर आपको सर्दी है, खांसी है, जुकाम है तो दोस्तों आप इस सिरप को पी सकते हैं। और दोस्तों इसका डोजेस की अगर बात की जाए तो गाइज एडल्ट के लिए खाना खाने का बाद आप 10 ml करके 2 टाइम इसका डोज ले सकते हैं। अगर गाइज पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरा यूट्यूब चैनल में जाके विजिट कर सकते हैं और मेडिसिन रिलेटेड जानकारी पाने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को करिए लाइक। थैंक यू फॉर वॉचिंग एवरीवन।